हां जी जड़ी बूटी हमारा शरण संग ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਅੱਜ ਜੋ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਪਣੇ ਨਸਾਂ ਦੀ ਜੋ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹੈ ਬੀਜ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜੋ ਗ੍ਰੰਥੀਆਂ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਕਤ ਦੇਣੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਜੋਗ ਹੈ ਜੀ ਇਹ जो चूर्ण या चूर्ण कह लो या योग कह लो तो इसको बनाओगे तो ये हर उम्र में फायदा करेगा ये आयुर्वेद की एक अनमोल दात है और मरदाना ताकत के लिए बंदे में घोड़े के समान जो जो बल पैदा होता है इसकी पाँच पाँच ग्राम की मात्रा है जी और इसको कोई भी बना सकता है जी इसका जो तरीका कार है जी वो हम बता रहे हैं आप सुनिए है गौर से इसमें तुख मसलारा लेना है जी तुख मसलारा बड्डी इलायची तेज़ पत्थर ਦਾਰਿਕੰਦ ਦੇ ਬੀਜ ਮੋਚ ਰਸ ਗੋਖਰੂ ਤਾਲਮਖਾਣਾ ਚਿੱਟੀ ਮੁਸਲੀ ਬਾਹੋਫਲੀ ਖਾਸ ਬੀਜਬੰਦ ਲਸੂੜੀਆਂ ਸਬੈਦ ਚੰਦਨ 7 ਕਿਲੋ ਤਵਾਸੀਰ ਕਾਲੀ ਮੁਸਲੀ ਕੋਟੀ ਇਲਾਚੀ 57 ਤਜ ਰੂਮੀ ਮਸਤੰਗੀ 54 ਮੀਠੀਆਂ ਸਿਲਾਜੀਤ ਖੁਸ਼ਕ ਸੁਕਾਕਲ ਮਿਸਰੀ ਸਿੰਬਲ ਦੀ ਮਸਲੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਇਹ 10-10 ਗ੍ਰਾਮ ਲੈਣੀਆਂ ਨੇ ਜਣੀ ਇੱਕ-ਇੱਕ ਤੋੜਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਜੀ ਇਨ ਔਸ਼ਦੀਆਂ ਦਾ ਖੁਸਤਕ ਲਈ ਲੈਣਾ ਹੈ ਜੀ 20 ਗ੍ਰਾਮ और इसमें मिश्री है जो ये 270 ग्राम लेनी है जी ठीक है जी और सारी औषधियों को साफ़ सुथरा ख़रीदना है जी और साफ़ सुथरा लेके इसको चक्की पे पिसा लें और चक्की में पिसाने के बाद इसमें कुछ कली को शामिल कर दें और बाद में इसमें बरीक पीसी हुई मिश्री मिला के इसको कड़ी बढ़िया ढक्कन वाली डिब्बी में पैक करेंगी ये जो दवाई है ये तैयार हो चुकी है जी ठीक है जी ये आयुर्वेद एक महत्वपूर्ण मर्दाना पाप पावर के लिए योग है जी और शरीर में ये यो जो पैदा करने वाली ग्रंथियां हैं उनको ये पावर देती है और और जो नाड़ी तंत्र में कमज़ोरी आई है जनन इंद्रियां जो नशा कमजोर ने उनको ये मूढ़ ताकतवर बनाती है और इसका सेवन बड़े आराम से धैर्य से तीन ढाई तीन महीने किया जाए तो सेक्सुअल प्रॉब्लम कोई भी नहीं रहती जी ठीक है नशा में पावर आ जाती है वीरज पैदा करने वाली जो ग्रंथि होती हैं जी उनमें पूरी ताकत आ जाती है जी ठीक है जी ये मर्दाना पावर के लिए बेहतरीन योग है इसको हर उम्र में बरत सकते हैं जी ठीक है जी ये कोई भी बना के इसको बरते या दो चार दोस्त मित्र एक साथ इकट्ठे होके इसको बना सकते हैं जी और बनाकर इसका लाभ लिया जा सकता है जी ठीक है यदि इसको कोई नहीं बना सकता किसी के पास समा नहीं है तो उसको इस चीज़ की ज़रूरत है वो हमारे से संपर्क कर सकता है जी हम उसको ये तैयार करवा के भेज देंगे ठीक है जी इसका जो खर्चा होगा तकरीबन तकरीबन तीन हजार के आसपास खर्चा होगा इसका क्यों तो इसमें छोटी इलाची हो गया शिला जी तो हो गया और कुश्ता कली होगी और अपना इसमें सुरंजा हो गया और इक्का दुक्का चीज़ इसमें थोड़ी महंगी है जी बाकी तो सस्ता ही है जुगाड़ ठीक है जी साफ़ सुथरी बूटी लेनी है जो भी बताया गया है इसमें और यदि हमसे कोई नहीं बनवाना चाहता आप खुद बनवा के इसको बरत सकते हैं जी ठीक है जी इससे कमज़ोर हुआ नाड़ी तंत्र और बीज पैदा करने वाली ग्रंथियों को ताकतवर किया जाता है इन इस योग से ठीक है जी जिन भाइयों को समझ लग जाए वो इसको बना लें जिनको ना समझ लगे वो बार बार सुन लें यदि फिर भी समझ ना लगे तो व्याग्रह गोली खाएँ जी ठीक है जी इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते और जिन भाइयों जानकारी पसंद आ गई होवे ਅਸਪੈਕਟ ਕਰਿਓ ਜੀ ਬਾਕੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਆਉਣੀ ਜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਆਉਣੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮਹਾਰਾਜ